हेलो दोस्तों, वीडियो लास्ट तक देखो, बहुत मज़ेदार है। ये एक बेचारा 2 करोड़ का गाड़ी लिया, अब ये देखो इसको पूजा कर रहा है। अरे वाह, हेलमेट साथ में दे दिया है, कोई बात नहीं। अरे ये क्या, ये तो साइकिल लेके है, यही 2 करोड़ का इसका गाड़ी था। कोई बात नहीं, साइकिल का ही मौज कर रहा है। ये लो, ये तो आसमान में भी उड़ रहा है। अब ये लद्दाख पहुंच गया है। ये देखो, अब ठंडी इसको भी मार रहा है, और क्या क्या इसके साथ होगा ये भी देखो।